औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल हैं? उम्मीद है अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ खशखाश के मतलब शेयर कर रही हूँ कि खशखाश में फ़ाइबर होता है, नज़र की कमी को दूर करता है, नज़र ठीक होती है खशखाश खाने से। गुर्दों के लिए खशखाश बेहतरीन चीज़ है। अगर खांसी आए तो रात को एक चाय की चम्मच मुंह में डालकर सोने से खांसी ठीक हो जाती है। इससे कब्ज़ ठीक होती है। अगर खशखाश में दही मिलाकर चेहरे पर लगाया जाए तो चेहरे के दाग धब्बे साफ़ हो जाते हैं, स्किन क्लियर हो जाती है। 5 ग्राम खशखाश में गर्म पानी करके पानी की भाप दें तो कान जो दुख रहे होते हैं वो ठीक हो जाता है। कान गर्मी का सर दर्द जो है वो खशखाश की पेस्ट बनाकर माथे पर लगाने से गर्मी की वजह से जो सर में दर्द है वो ठीक हो जाएगी। नज़ला ज़ुकाम अगर हो तो एक चाय का चम्मच दूध में डाल के उबाल दे के इसमें छोटी इलायची भी एक डाल दें, सब्ज़ इलायची। इसको स्टीम इसकी बंद करके आप इसको बॉयल दें और छान के पी जाएं। इससे एक तो ज़ुकाम ठीक होगा, दूसरा आपको नींद अच्छी आएगी। जिनको नींद की कमी हो वो खशखाश का तेल सर को लगाएं, इससे पुरसुकून नींद आएगी और वो जो स्लीपिंग पिल्स हैं वो भी छूट जाएंगी। जोड़ों के दर्द के लिए खशखाश में दूध मिलाकर शहद से इसको खाएं या दूध में डाल के पी लें। खुश्की खशखाश में दही मिलाकर सर को लगाने से खुश्की ठीक हो जाती है। बादाम खशखाश में पीसकर दूध के साथ लें, इसमें 4 मग्ज़ बादाम और सब्ज़ इलायची भी शामिल कर दें। इससे आपकी नज़र, सेहत और आपकी जोड़ों की तकलीफ़ ठीक हो जाएगी। एहतियात ये है कि खशखाश को हमेशा वॉश करके इस्तेमाल करें, बग़ैर वॉश किए इसको इस्तेमाल नहीं करना। वॉश करके इसको किसी कपड़े पे सुखाना है ताकि अच्छी तरह ड्राई हो जाए। इसकी गर्मियों में वो कुंडी में पीस के चटनी की तरह इसका सालन बनाने से जिस्म की तकलीफ़ें ठीक होती हैं, बेचैनी ठीक होती है और इसमें खून की कमी भी आपकी ठीक हो जाएगी। जोड़ों, कमर का दर्द खशखाश खाने से ठीक हो जाता है। जिस्म के दर्द में सुकून मिलता है। खशखाश बेहतरीन चीज़ है, इसका इस्तेमाल गर्मियों में बहुत अच्छा होता है। ये सरदाई बना के बादामों वाली उसमें भी ये डालते हैं, साथ काली मिर्चें। इससे भी बॉडी को सुकून मिलता है, ज़हनी तनाव दूर होता है, परेशानी ठीक होती है। ये वीडियो आपको कैसी लगी बताएं, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जो नए हैं वो बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि मेरी हर नई वीडियो आप तक पहुंच जाए। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।